यही है इसका। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो ये पानी ठंडा कर दो इसको। गाँव में ऐसे रखते हैं। ठंडा तो बाहर रखते हो जाएगा भैया। नहीं मिला दो आपने, ठंडा पानी लो, चाय पीना तो कोई दिक्कत नहीं। तो हम बैठे हैं यहाँ पे फर्स्ट क्लास आग ताप रहे। और ये सुनिए। हेलो मित्रों। तो गाइस ये सामने कुछ छोटी मोटी लाइटें दिख रही हैं आपको, और ये थोड़ा सा एक और गांव, इसका नाम है दुक्तू, जो बिल्कुल मेरे सामने है। और इसके जस्ट साइड में पंचाचूली है जो आपको दिख नहीं रहा है, और हम हैं दांतू में। और ये देख सकते हो आप क्या बॉनफायर चल रहा है यहाँ पर। सारे हमारे दोस्त लोग यहीं बैठे हुए हैं। एक है ना, हम ले लेंगे। तो हमें अभी दांतू में, और देख सकते हो मेरे मुंह से कैसे धुआं निकल रही है, अगर वीडियो में अगर दिख रहा होगा तो। काफ़ी ज़्यादा ठंड है, पीछे हिमालय है, और ये यहाँ पे एक बॉनफायर चल रहा है। साथ में मेरे सारे के सारे टीम हमारी जो भी है हमारे साथ टूर में आए थे, सबके सब यहीं पे हैं। और ये हमारे गुप्ता जी हैं जो कि इन पलों को यादगार बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो गुप्ता जी को हम दिखाते हैं आपको। वही रिफ्लेक्शन आएगा, बाकी कोई रिफ्लेक्शन नहीं आएगा। और ये हमारा वो, तो इसलिए कह रहा हूं कि देख, ये भैया की किचन मान लीजिए, रूम मान लीजिए। तो यहाँ पे भैया बना रहे हैं हमारे लिए रोटी और खाना। A few moments later. बात करने चला है तू दिल दिल, यहीं रुक जा जरा, मोहब्बत करने चला है तू दिल। थोड़ा गाना थोड़ा सा जाएगा पता क्या है ये, क्या है ये मैं जानना दिल हर आशिक के दिल को बुरे कैसा ये इश्क है। सही बोले जरिया, कैसा कैसा है कोई बोले जरिया, कैसा कैसा है कोई बोले जरिया, कैसा ऐसा है कोई बोले कैसा ऐसा है बोले सा बोले रे कोई बाकी सा बोले रे कोई बोले रे पार्टी का है तेरा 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 तेरा, ना रोके से रोका जाए, ना रोके से जिंदगी। दो पल की आगे लगा दो यार, हम तो अभी इंतजार कब तक हम करेंगे भला, तूने प्यार कब तक तुझे पर न दूं, तेरे साथ तुम रहो, जाने की बात ना करो, तेरे साथ तुम रहो, जाने की बात ना करो। हो जाने मन भूल नहीं जाना रे। तो ये हमारे लिए खाना आ चुका है, ये भैया हमारे लिए खाना लेके आ चुके हैं। आप आओ। आता है गुस्सा मुझे प्यार पे, मैं लुट गया, मैं लुट गया। ये मेरा काम
दिल हो गया। क्या मोहब्बत है जो तेरी देखी शराबी ये दिल हो गया। शराबी ये दिल हो गया। संभालो मुझको ओ मेरे यारो, संभालना मुश्किल हो गया। मेरी पलकों से मिला दे आंसू तेरे। भैया को ले चलने की कह रहे थे ना। ना मदद ना ना वाईफाई इनके सिग्नल नहीं चल रहे बस अपना तो हाँ जाओ फोन आराम करो हम बैठे हम लोग वीडियो बैठेंगे आराम करो चलो यार। अरे यार इतनी तो आग लगवा दी कोई बात नहीं, मुझे नींद आ रही है लेटो आराम से आना ना। भैया ये लाइटिंग बंद कर लो आपकी की तरफ जलाओ